ग्लोबल किचन। आज हम बनाने जा रहे हैं चिकन बिरयानी, वो भी कराची स्टाइल में। तो चलते हैं इंग्रेडिएंट की तरफ। तो सबसे पहले हम लोगों ने ले लिए हैं यहाँ पे 2 किलो सेला चावल, जिनको हमने 3 घंटे के लिए भिगो दिया था। ये है 1 किलो आलू, जिनको हमने बॉईल कर दिया। यहाँ पे हमने लिया है 2 किलो चिकन, 4 टीस्पून ग्रीन चिली पेस्ट, 1 किलो टमाटर का पेस्ट, साबित बादियान के फूल, 8 चम्मच बिरयानी मसाला, 1 चम्मच हल्दी, 1 चम्मच नमक, 1 चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, साबित गरम मसाला 1 चम्मच, कुटा हुआ धनिया 2 चम्मच, लहसुन अदरक का पेस्ट 3 चम्मच, 3 अदद नींबू, हस्बे ज़रूरत फूड कलर, 1 किलो प्याज, 8 से 10 हरी मिर्चें, ये हमने लिया है पुदीना। तो चलते हैं रेसिपी की तरफ। तो गाइज़ यहाँ पे हमने ले लिया है पानी। अब हम इसके अंदर जो है वो चावल बॉईल करेंगे। अब जो मैंने आपको इंग्रेडिएंट बताएंगे वो मैं इसके अंदर डाल देती हूँ। ये मैंने लिया है यहाँ पे बादियान के फूल, साबित गरम मसाला, 3 टीस्पून नमक के, हम यहाँ पे डाल रहे हैं पुदीना। अब हम इसको कवर कर देते हैं जब तक बॉईल नहीं आता। अब हम आते हैं कोरमे की तरफ। सो गाइस यहाँ पे हम लोगों ने ले लिए हैं 2 कप घी के। हम इसमें शामिल कर देंगे प्याज 1 किलो। अब हम प्याज का ब्राउन होने का इंतज़ार करेंगे। मैं आपसे प्याज ब्राउन होने के बाद मिलती हूँ। हम इसमें डालेंगे साबित गरम मसाले का 1 चम्मच और 2-3 दालचीनी। तो गाइस यहाँ पे प्याज हो चुके हैं हमारे ब्राउन। तो गाइस इसमें से आधे प्याज हम निकाल लेंगे और आधे हम उधर ही रहने देंगे। तो गाइस यहाँ पे हमने आधे प्याज प्लेट में निकाल लिए हैं और आधे हमने वहीं रहने दिए। अब हम इसमें डालेंगे लहसुन अदरक का पेस्ट 2 चम्मच, अब हम इसमें डाल देंगे 1 गिलास पानी। अब हम इसमें ऐड कर देंगे चिकन। हम इसको कर देंगे मिक्स। नाजरीन देखें पानी उबल चुका है और अब हम इसमें डाल देंगे चावल। तो अब हम इसमें ऐड करें चावल। अब हम इसको यहाँ पे कवर कर देंगे उबाल आने तक। चिकन हमारा भुन चुका है। अब हम इसमें डालेंगे बाकी के इंग्रेडिएंट। इसमें डाला है ग्रीन चिली पेस्ट, 2 चम्मच कुटा हुआ धनिया, 5 से 6 बादियान के फूल, आधा चम्मच हल्दी, 2 चम्मच लाल मिर्च, 2 चम्मच हम डालेंगे इसमें नमक के, और इसमें हम डाल देंगे 1 टीस्पून गरम मसाला, बिरयानी मसाला। हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर का पेस्ट, आधा किलो दही, 8 से 10 हरी मिर्चें। हम इसमें ऐड कर देंगे 1 किलो आलू और इसको मिक्स कर देंगे अच्छे प्यारा कलर। अब हम इसमें डालेंगे धनिया और पुदीना। कर देंगे 10 मिनट के लिए। मैं आपसे मिलती हूँ 10 मिनट के बाद। कोरमा हमारा तैयार हो गया है। अब हम चलते हैं चावलों की तरफ। तो गाइस ये देखिए चावल बॉईल हो रहे हैं। ये देखिए कितना खिला खिला चावल होना चाहिए। ये हम इसको थोड़ी देर और बॉईल करेंगे, फिर मैं आपसे मिलती हूँ। चावल चेक कर लेते हैं कि वो हो गए हैं या नहीं। यकीन माने खुशबू इतनी अच्छी आ रही है, मैं आप लोगों को क्या बताऊँ। तो ये देखें चावल, देखें कितना चावल कितना खिला खिला है। और ये देखें ये बिल्कुल बॉईल भी हो चुका है। चावल हमने चेक कर लिए हैं, ये 90% बॉईल हो चुके हैं। बाकी 10% जो है वो हम इसको दम देते हुए बॉईल करेंगे। यहाँ पे आप चावल देख सकते हैं कि चावल कितने खिले खिले और अलग अलग हैं। तो गाइस अब हम चलते हैं अपने दम की तरफ। तो गाइस यहाँ पे हम सबसे पहले इसमें डाल देंगे इसका जो मसाला होता है ना, सबसे पहले हम वो डाल देंगे। यहाँ पे हम लगाने लगे हैं बिरयानी का तय वाली बिरयानी बना रहे हैं, तो उसके लिए हम यहाँ पे तय लगा रहे हैं। अब हम इसके ऊपर लगाएंगे चावलों की तय।
प्याज जो हमने आपको पहले दिखाए थे, जो हमने फ्राई करके साइड पे रख दिए थे, वो प्याज हम इसके ऊपर डाल देंगे। अब हम थोड़ा इसमें धनिया और पुदीना मिक्स करके डालेंगे और 2-3 हरी मिर्चें और नमक के स्लाइसेस डाल देंगे। हमने इसके ऊपर एक और तह लगा दी है, वो भी सालन की। अब हम इसके ऊपर एक और तह लगा देंगे चावलों की। इसके ऊपर डाल दिया है थोड़ा सा बिरयानी मसाला और हम इसके ऊपर दोबारा से वही रिपीट करेंगे जो हमने पहले डाला था। हम इसके ऊपर अपना जो भुना हुआ मसाला है वो डाल देंगे। ये देखें गाइस, सारा मसाला अब हमने इसके ऊपर डाल दिया है। तो गाइस अब हम डाल रहे हैं चावलों की आखिरी तह। ये देखिए, आप देख सकते हैं कितने खिले खिले चावल हैं। अब हम इसके ऊपर दोबारा से बिरयानी मसाला डाल देंगे और थोड़ा सा धनिया डाल देंगे, धनिया, और ये हम बचे हुए प्याज डाल देंगे। तो गाइस अब हम इसके ऊपर डाल देंगे जर्दा कलर, और इसके ऊपर हम जर्दा के ऊपर हम डालेंगे थोड़ा सा दूध। अब हम इसमें डाल देंगे दूध। अब हम इसको थोड़ी देर फुल आंच पकाएंगे, उसके बाद हम इस पर दम लगा देंगे। तो गाइस चावलों को हमने दम लगा दिया। अब मैं आपसे मिलती हूँ 10 से 15 मिनट बाद। है हमारी बिरयानी की फाइनल लुक। देख सकते हैं आप, ये कितने खिले खिले चावल और कितने अच्छे चावल बने हैं। तो गाइज़ अगर आपको हमारी आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। मिलती हूँ आपसे एक नेक्स्ट वीडियो में। मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।